अभी मैं जहाँ जाता हूँ ना भाई, कोई नहीं तो कोई मिल ही जाता है मेरा सब्सक्राइबर लोग। मैं घर से निकलता हूँ, रोड में जाते ही भाई कोई बंदा मिल जाता है भाई, रोको भाई, बात वगैरह करता है भाई, मेरा बाइक का कुछ फ़ोटो वगैरह खींचता है भाई, बहुत ही अच्छा लगता है भाई। भाई वैसे ही आप लोग सपोर्ट करते रहना। इसको भाई हटा के अभी सिल देंगे। अभी ये चेक कर रहे थे कि ठीक ठाक वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा था, उसके लिए। गाइस आप लोगों के पास हेलमेट नहीं है तो ठीक है, आप लोग हेलमेट लेने का प्लानिंग कर रहे हो तो गाइस मैं सजेस्ट करूँगा इस हेलमेट को मत लो आप लोग। सो मॉर्निंग गुड मॉर्निंग भाई लोग। आज का ब्लॉग घर से ही स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि मेरा कुछ दिन से मेरा साथ थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो रहा था, ठीक है। कौन सा प्रॉब्लम अभी दिखाने वाला हूँ मैं। जो मैं ड्राइविंग करता हूँ ना, तब मैं जब बात वगैरह जो करता हूँ ना, मैं क्या बताऊँ भाई, पूरा बात मेरा जब हवा देता है ना, हवा के लिए पूरा बात वगैरह सब फट जाता है। उसके लिए भाई थोड़ा बहुत देसी जुगाड़ लगाए हैं। देसी जुगाड़ भाई दिखा सामने, एक बार चेक करो आप लोग, यहाँ पे देखो, मतलब कि इसको देसी जुगाड़ बोलते हैं पब्लिक। देखो यहाँ से इसको थोड़ा बहुत देसी जुगाड़ लगाए हैं, यहाँ पे मार्क्स लगाए हैं, इसको सिलना पड़ेगा अभी तो अभी सेटिपिन क्या बोलते हैं इसको पता नहीं, वो लगा दिए यहाँ पे, ठीक है। ये मार्क्स है, मार्क्स को यहाँ पे लगाए हैं। जब हवा देता है ना भाई, इस साइड से पूरा हवा घुसता है भाई, इतना प्रॉब्लम देता है ना, इसीलिए भाई इसको थोड़ा देसी जुगाड़ लगाए हैं इसको। और ये है भाई मेरा, इसी से भाई वीडियो वगैरह सब कुछ बनाता हूँ मैं भाई। बहुत ही सस्ता है ये, 450 480 रुपये ऐसे मिल जाएगा फ्लिपकार्ट में आप लोगों को। और इस साइड का ये इस साइड में लगा रहता है, इसको खोल दिए हैं। इसको भी खोलने के बाद ये साइड पूरा क्लियर हो गया है। कितना भाई धूल हो रखा है देखो अंदर। कोई नहीं भाई, चलो आज हम टेस्ट करने वाले हैं कि ऐसे भाई जो देसी जुगाड़ लगाने के बाद मेरा वीडियो कैसे बनता है। अगर भाई ठीक ठाक बन जाएगा तो भाई बहुत ही बढ़िया है, नहीं मेरा क्या पता है भाई। ये वेगा का हेलमेट है, ये देखो, ये वेगा का हेलमेट है ना भाई। अगर कोई दूसरा ब्रांड का हेलमेट होता, कोई ब्रांड का अच्छा ही कंपनी का होता ना, तो फुल सेफ्टी रहता है गाइस। इसमें देखो यहाँ पर ऐसे लगा होता है ये वाला, ठीक है, ये वाला इस साइड में ऐसे लगा होता, ठीक है। फिर सामने वाला में इस साइड में कोई मतलब कि थोड़ा बहुत भी कोई सेफ्टी के लिए कुछ दिया नहीं है। उसीलिए भाई साइड में हवा घुस रहा है ना, हवा के लिए मुझे थोड़ा बहुत प्रॉब्लम दे रहा था। उसके लिए यूट्यूब में एक बंदा का हम वीडियो देखे, देखने के बाद भाई उसकी तरह हम भी थोड़ा बहुत जुगाड़ लगा लिए हैं, देसी जुगाड़। और भाई मैं अभी जिस माइक से बात कर रहा हूँ ना, ठीक है, वो माउनो का माइक है, मेरा हेलमेट में ही लगा हुआ था। इस माइक को हम खोल लिए हैं, खोलने के बाद अभी ये दिखा रहे हैं एक बार। ये देखो मेरा माइक, इसी से हम बनाते हैं वीडियो। जब वीडियो वगैरह शूट करते हैं ना, तब इसी मेरा जो माइक है अभी मेरा हेलमेट में लगा होता तब। कोई नहीं भाई आज एक ही चीज़ हम चेक करने वाले हैं, क्योंकि जो मेरा हेलमेट था ना, सबसे पहले हम जब व्लॉगिंग करते टाइम भाई बहुत ही ज़्यादा दिक्कत दे रहा था मुझे। हवा जब देता था ना, विंड नॉइज़ बहुत ही तेज़ आ रहा था, इसलिए भाई इसको कमाने के लिए थोड़ा बहुत देसी जुगाड़ लगा लिए हैं। और कोई नहीं भाई वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बात बता देते हैं भाई, आप लोगों के साथ शेयर करते हैं, क्योंकि भाई आप लोग जो नहीं आए हों प्लीज़ यार अपने भाई को सपोर्ट करो, ठीक है। मैं बहुत ही 1K का बहुत ही करीब आ चुका हूँ, आप लोग प्लीज़ कर देना भाई सब्सक्राइब चैनल को। और गाइस क्या बताऊँ भाई, 500 करीब के हो ही गया है, आप लोग 1K तक करा देना प्लीज़ भाई, ठीक है। कभी कभार भाई मुझे इतना खुशी होता है ना, बहुत ही ज़्यादा खुश होता हूँ, क्योंकि भाई देखो मैं घर से निकलते टाइम पहले मुझे कोई जानता तक नहीं था ना। अभी मैं जहाँ जाता हूँ ना भाई, कोई नहीं तो कोई मिल ही जाता है मेरा सब्सक्राइबर लोग। मैं घर से निकलता हूँ, रोड में जाते ही भाई कोई बंदा मिल जाता भाई, रोको भाई, बात वगैरह करता है भाई, मेरा बाइक का कुछ फ़ोटो वगैरह खींचता है भाई, बहुत ही अच्छा लगता है भाई। वैसे ही आप लोग सपोर्ट करते रहना, ठीक है। अभी बहुत भाई इतना गर्मी है ना, गर्मी के लिए भाई घर में रह नहीं पा रहे हैं, क्योंकि भाई देखो इस साइड में पूरा भीगा हुआ है ना, पूरा पसीना में भीग गए हैं भाई, बहुत ही इतना भाई गर्मी है ना। देखो अभी मेरा यहाँ चेक करो, पूरा पसीना हो गया भाई, पूरा पसीना, इतना गर्मी है ना, बहुत गर्मी है भाई। इस वीडियो को हम टेस्ट करने वाले हैं कि मेरा जो देसी जुगाड़ का वीडियो भाई कैसे काम वगैरह कैसे कर रहे हैं। अगर ठीक ठाक ही काम करेगा भाई तो आप लोग को बताएंगे कि आप लोग कैसे ही करना, क्योंकि भाई इसका सेटअप ठीक से फिर से एक बार दिखा देते हैं आप लोगों को, ध्यान से आप लोग चेक करो, ठीक है। गाइस आप लोगों के पास हेलमेट नहीं है तो ठीक है, आप लोग हेलमेट लेने का प्लानिंग कर रहे हो तो गाइस मैं सजेस्ट करूँगा इस हेलमेट को मत लो आप लोग। जो ये करीब के भाई हम जब परचेज़ किए थे ना, 2298 या 99 ऐसे कुछ दाम था इसका। इसको भाई कभी परचेस मत किया करो। अगर नॉर्मली कोई व्लॉगिंग के लिए नॉर्मली कोई हेलमेट चाहिए आप लोगों का,
तो भाई परचेस करो, कोई दिक्कत नहीं। अगर ब्लॉगिंग के लिए भाई इस हेलमेट का भाई कभी परचेस मत करो भाई, मेरा सजेस्ट है भाई, क्योंकि इसमें इसका भाई प्रॉब्लम बता देते हैं एक बार। फर्स्ट पॉइंट भाई, जब भी तुम बाइक चलाओगे ना, जो ऊपर ऊपर में निकला हुआ है देखो, ये वाला ये वाला, ठीक है गाइस, जब हवा देगा ना, ठीक है, तब से ऐसे नॉर्मल चला हुआ, इस साइड में हवा घुसेगा ना, घुसते टाइम पूरा इस साइड में जो ग्लास है ना, ग्लास के नीचे आके भाई पूरा मुंह में लगेगा हवा, जो बात वगैरह करोगे ना पूरा फट जाएगा भाई। इसलिए भाई इसको मैं मना कर रहा हूँ भाई। मैं एक हेलमेट देखे हैं, ठीक है, वो जोकर का हेलमेट भाई, जोकर का हेलमेट मुझे ऐसे में वो थोड़ा बहुत अच्छा लगा उसको, उसका लुक भी सही है भाई। और साइड में आप लोग को दिख रहा है भाई, एक बार ठीक से देखा साइड में आप लोग को दिख रहा है भाई, यही जोकर का हेलमेट बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे, क्योंकि भाई इसमें फुल सेफ्टी दिया हुआ है भाई, फुल सेफ्टी। अगर आप लोग लेना चाहो तो भाई इसका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप लोग भाई चेकआउट करना जाके। इसका प्रॉब्लम बताते हैं अब भाई। फर्स्ट पॉइंट वो वाला प्रॉब्लम हो गया। सेकंड प्रॉब्लम भाई, ये देखो, ये निकल जा रहा है, देखो ये देखो, अभी साइड में थोड़ा बहुत मतलब कि क्या दिया हुआ था पता नहीं, वो सब निकल गया है। जब हेलमेट हम खोलते हैं ना, खोलने के बाद हाथ में जब लेते हैं ना, तब इसको भाई इसे हाथ में टच होता है, इसीलिए भाई इसके लिए ऐसे होता है, फिर निकल जाता है ये भाई, इसीलिए भाई इसको मना कर रहे हैं। चलो कोई नहीं भाई, इसका अब मोटो ब्लॉगिंग के टेस्ट करते हैं, देखते हैं मेरा वॉइस वगैरह कैसे कैप्चर होता है। पहले तो भाई मेरा जब बात वगैरह करते हैं ना पूरा फट जाता था, अब देखते हैं क्या होता है। विंड नॉइज़ बहुत ही ज़्यादा हो रहा था ना, उसके लिए मुझे प्रॉब्लम हो रहा था, उसलिए देसी जुगाड़ लगाए हैं। अब देखते हैं भाई कि विंड नॉइज़ में प्रॉब्लम देता है या नहीं देता है। इसको भाई हटा के अभी सिल देंगे। अभी ये चेक कर रहे थे कि ठीक ठाक वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा था, उसके लिए। चलो अब जाने के बाद मिलते हैं भाई रोड पे गाइस। और एक चीज़ हम दिखा देते हैं, जो माइक मेरा है ना, ठीक है, इस माइक को थोड़ा बहुत ये देखो, ये तो निकल जाएगा भाई, ये देखो ये निकल गया, ठीक है। ये अगर निकल गया, जो ये रबर नहीं, ये स्पॉन्ज है ये, ठीक है, अगर ये स्पॉन्ज निकल जाएगा ना, तो भाई ये इस साइड में वॉइस मेरी जो रिकॉर्ड होगा पूरा भाई गंदा हो जाएगा, वॉइस पूरा ख़राब हो जाएगा वॉइस अपना। इसलिए भाई इसको भाई सब यूज़ करो, फेंक मत देना। मेरे पास पहले से ही एक था, ठीक है, उसके लिए भाई ये दूसरा मंगाए थे, अगर खोट हो जाएगा तो भाई लगा लेंगे। इसलिए गाइस इसको सेट करने के लिए भाई सबसे पहले इसको ऐसे भर दिया, भरने के बाद यहाँ पे टेप लगाना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे टेप लगाने के बाद आपको, टेप कहाँ है मेरा भाई, गाइस हम टेप लेके आ गए हैं, ये देखो टेप मेरा हाथ पे। इसको भाई यहाँ से थोड़ा बहुत गाइस, ये देखो ये हो गया फुल रेडी। इसको ऐसे करके चिपका लेना है भाई, क्योंकि अगर इस पूरा लगा दोगे ना, पूरा लगाओगे तो भाई बात वगैरह कुछ ढंग से रिकॉर्ड नहीं होगा। उसके लिए भाई थोड़ा ही, ज़्यादा नहीं, यहाँ तक ही बस थोड़ा ही भाई लपेट देना है। इसको लपेटने के बाद इसको ऐसे छोड़ देना है, फिर इसको हेलमेट पे सेट करते हैं, फिर दिखाते हैं मेरा बात वगैरह कैसे रिकॉर्ड होता है इसमें। चलो हेलमेट पे सेट करते हैं इसको। गाइस ये फिटिंग करने में मुझे थोड़ा बहुत दिक्कत दे रहा था, क्योंकि भाई जो हम मार्क्स लगाए थे ना, मार्क्स में थोड़ा बहुत यहाँ पे छेद कर दिए, देखो यहाँ पे। नहीं तो जो ये लगाए हैं ना, जो ये माउंट लगाए हैं, माउंट लग नहीं रहा था, इसलिए दोनों जगह पे थोड़ा थोड़ा करके छेद कर दिए हैं। करने के बाद ये डाल के फिर सेट कर लिए हैं इसको। देखो ये हो गया अब मेरा फुल सेटअप कंप्लीट। फिर अब जाएंगे रोड पे। सो गाइस हम निकलने ही वाले थे, ठीक है। मेरा मजनू को, मतलब मेरे जो भी देसी जुगाड़ लगाए थे वो सब टेस्ट करने वाले थे, मेरा हेलमेट को कैसे बात वगैरह रिकॉर्ड हो रहा है, क्या नहीं हो रहा, मतलब विंड नॉइज़ कैसे हो दे रहा है, कैसे नहीं दे रहा, उसी के लिए हम टेस्ट करने जा रहे थे। वो सब हम जस्ट टेस्ट करने जा ही रहे थे, ठीक है। फिर भाई निकलते वक्त क्या बताऊँ भाई, बहुत ही अभी का नज़ारा बहुत ही ख़राब हो गया भाई, बहुत ही ख़राब, क्योंकि अभी बादल वगैरह सब आ गया, बारिश होने लगेगा, बहुत ही तेज़ बारिश होने वाला है। बाहर का नज़ारा एक बार दिखा रहे हैं आप लोगों को। गाइस आज मेरा हिसाब से जा नहीं पाएंगे, अभी करीब के गाइस 2:30 बज रहे हैं, ठीक है। 2:30 बजे अभी का मौसम चेक करो गाइस एक बार बाहर में, ये देखो आसमान चेक करो भाई। गाइस बहुत ही तेज़ अभी बारिश आने वाला है भाई। मेरे मजनू को धोता लिए थे हम, क्योंकि जाने वाले थे ना, इसलिए धोता लिए थे। फिर भाई पूरा माहौल ही बिगड़ गया भाई, पूरा सब मतलब बहुत ही बादल वगैरह सब आ गया है।
भाई अभी चेक करो, बारिश हो ही रहा है भाई, बारिश। ओ भाई साहब कितना तेज बारिश आ गया, देखो भाई। गाइस अभी का माहौल ही पूरा बिगड़ गया भाई, क्योंकि हम सोचे थे कि क्या सोच के रखे यार, क्या हो गया भाई, क्योंकि अभी का जो मौसम है ना बहुत ही खराब हो रखा है भाई। आज निकलेंगे ना तो पूरा बारिश में भीग जाएंगे, उसलिए जाएंगे नहीं भाई आज। भाई यहीं देखिए ऑन कर देते हैं भाई, पार्ट 2 आने वाला है, ठीक है, उसमें चेक करने वाला हूँ भाई। आप लोग सब्सक्राइब कर देना चैनल को, और पार्ट 2 देखने के लिए भाई करना ही करना, ठीक है। तो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।